أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل عليا علما بينه وبين خلقه الذي جعل عليا وصيا حبيبه صلى الله عليه وآله وسلم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر عشيرتك الأقربين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن عدوهم. جس عنوان کو مد نظر رکھتے ہوئے آج گفتگو کرنی ہے وہ عنوان ہے حضرت امام علی علیہ الصلاۃ والسلام کی امامت پر نصوص. نصوص جمع ہے نص کی یعنی دلیل. امام علی علیہ الصلاۃ والسلام کی امامت پر دلیلیں. اگر ہم انسانیت کی تاریخ کو دیکھیں تو انسانیت کی تاریخ اس بات کی گواہی دے گی کہ جناب آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام تک 123,999 تقریباً جو انبیاء گزرے ہیں ان میں سے ہر نبی کی سیرت، ہر نبی کا اخلاق، ہر نبی کا کردار، ہر نبی کی سوانح حیات اس بات کی گواہی دے گی کہ جب وہ نبی اپنی قوم کے درمیان سے جانے والا ہوتا تھا اب فرق نہیں پڑتا کہ وہ اللہ کے حکم سے آسمان پر جا رہا ہے یا وہ اللہ کے حکم سے خود بارگاہ خداوندی میں جا رہا ہے، اس کی روح قبض ہوگی اور وہ انسانیت کے رشتے کو منقطع کر دے گا. ایک چیز ہمیں مشترک نظر آتی ہے جناب آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام تک، اور وہ یہ کہ جو بھی نبی اپنی قوم والوں سے جدا ہوتا تھا، الگ ہوتا تھا، تو اس سے پہلے وہ اپنی قوم کے درمیان میں ایک وصی کو چھوڑ کر جاتا تھا. اور جب قوم والے اس نبی کے اوپر اعتراض کرتے تھے تو نبی یہی جواب دیتا تھا کہ یہ وصی کا معاملہ میرا نہیں ہے، بلکہ پروردگار عالم نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تم لوگوں کے اوپر اس کو خلیفہ بناؤں. حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی اس بات کی گواہی دے گی، جناب نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی تاریخ اس بات کا ثبوت فراہم کرتی ہے، حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کام کو انجام دیا، حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کام کو آگے بڑھایا، اور اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام. تو تمام انبیاء کے اندر ایک بات تو یہ مشترک ہو گئی کہ تمام انبیاء جب اس دنیا سے جانے والے ہوتے تھے تو حکم خدا سے اپنا خلیفہ، مسلمانوں کا حاکم باقاعدہ معین کر کے جاتے تھے. تو یہ کیسے بات ممکن ہے کہ وہ انبیاء کے جو فخر الانبیاء ہے، وہ نبی کے جو فخر الانبیاء ہے، جسے خاتم النبیین کا لقب دیا گیا، جسے تمام انبیاء کا سردار بنایا گیا، وہ جب اس دنیا سے جائے تو جانے سے پہلے اس امر خلافت کو اپنی امت کے سپرد کر کے چلے جائے؟ یہ ناممکن ہے، یہ بات ہماری عقل میں نہیں آتی. جبکہ اہل سنت کے علماء اس مقام پر آ کر یہ گواہی دیتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر اسلام میں گزشتہ 123,999 انبیاء کی سنتوں کو، ان کے طریقے کو رکھ دیا تھا. یعنی اگر آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی صفت کو کوئی دیکھنا چاہتا ہے تو وہ پیغمبر اسلام کے چہرے کی طرف دیکھ لے، اگر کوئی حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کا حلم اور بردباری دیکھنا چاہتا ہے تو وہ پیغمبر اسلام کی طرف نظر کرے، اور اسی طریقے سے دیگر انبیاء کے حوالے سے. تو یہ بات کیسے ممکن ہے کہ تمام انبیاء تو اپنی زندگی میں حکم خدا سے اپنا خلیفہ باقاعدہ معین کر کے جائے، اور پیغمبر اسلام کے حوالے سے مسلمان یہ کہہ دے کہ اپنی آخری زندگی میں اس کام کو مسلمانوں کے سپرد کر کے چلے گئے؟ یہ ناممکن ہے، یہ قرآن مجید کی تعلیمات کے خلاف ہے، یہ انبیاء علیہ السلام کی سنت کے خلاف ہے یہ بات. اور اسی وجہ سے شیعہ امامیہ افتخار کے ساتھ
मकाम फ़खर पर आकर इस बात को बयान करते हैं कि परवरदिगार आलम के इस रसूल ने अपने माँ बाप मुसलमानों का खलीफा, अल्लाह का वली, अपना जानशीन अगर किसी को मुअय्यन किया है तो वो इमाम अली मुर्तज़ा अलैहि सलातु वस्सलाम है। और किस अंदाज में, जिस आया करीमा की तिलावत करने का शर्फ सरनामा कलाम में हासिल किया, सूरह मुबारक शोरा की मशहूर मारूफ आयत का एक टुकड़ा है जिसमें अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया, व अनज़िर अशीरतकल अक़रबीन, ए हबीब आप अपने करीबी रिश्तेदारों को डराइए। इमाम अबू जाफर तबरी अहले सुन्नत के बहुत बड़े मुफस्सिर गुजरे हैं चौथी सदी हिजरी के। वो इस आयत की ज़ेल में मुख्तलिफ रिवायतों को नकल करते हैं, जिनमें से एक रिवायत वो अपने सिलसिला सनद को मौलाए कायनात से मिलाते हैं। मौलाए कायनात फरमाते हैं कि जब ये आयत अल्लाह के रसूल के ऊपर नाजिल हुई तो पैगंबर ने मुझे बुलवाया और पैगंबर फरमाने लगे कि ए अली एक दावत का अहतमाम करो। मौला फरमाते कि मैंने दावत का अहतमाम किया, तमाम लोगों को बाखबर कर दिया कि आज रात रसूल के घर पर एक दावत है। पैगंबर इस्लाम के तमाम रिश्तेदार आ गए, लोगों ने खा लिया, सब सैर हो गए। अब अल्लाह के रसूल कुछ कहना चाहते थे कि इतने में अबू लहब आगे बढ़ा और पैगंबर को रोक दिया। उस रात अल्लाह के रसूल को कुछ कहने नहीं दिया। मौलाए कायनात फरमाते कि सब लोग उठकर चले गए। दूसरा दिन आया, यही माजरा हुआ, इसी अंदाज में मैंने अहतमाम किया, लोगों को बाखबर कर दिया, लोग रात में जमा हुए, सब ने खाना खा लिया। अब जब अबू लहब कहना चाहता था तो मेरे बाबा अबू तालिब अपने मकाम से उठे, अबू लहब को खामोश करा दिया और मेरे बाबा कहने लगे कि ए अबू लहब आज तुम्हारी बात नहीं चलेगी, आज मेरे भतीजे मोहम्मद की बात को सुना जाएगा। पैगंबर इस्लाम ने तौहीद का पैगाम पहुँचाया, पहुँचाने के साथ साथ ये भी बयान फरमाया कि तुम में से कौन है जो इस काम में मेरा साथ देगा। जो भी मेरा साथ देगा वो मेरा भाई, मेरा वसी, मेरा खलीफा होगा। उस वक्त मौला फरमाते हैं कि जब अल्लाह के रसूल ने इस ऐलान को बुलंद फरमाया तो किसी ने भी पैगंबर इस्लाम की बात पर लब्बैक नहीं कहा। मैं अपने मकाम से उठा और मैंने कहा कि या रसूल अल्लाह, अगरचे कि मैं कमसिन हूँ, अगरचे कि मेरी उम्र इतनी नहीं है, लेकिन या रसूल अल्लाह मैं आपका हर मकाम पर साथ दूंगा। और उसके बाद जनाब अली मुर्तज़ा को पैगंबर इस्लाम ने बिठा दिया। फिर दोबारा ये ऐलान किया, दोबारा मौलाए मुत्तकियान अपने मकाम से उठे और ये अहद किया, फिर बिठा दिया, तीसरी मरतबा ऐलान किया, तीसरी मरतबा मौलाए कायनात अपने मकाम से उठे, अहद किया। तो उस वक्त अल्लाह के रसूल ने, अहल सुन्नत के मुफस्सिर कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने बाकायदा अपने पास अली मुर्तज़ा को बुलवाया और फरमाने लगे कि इन्ना हाजा अखी व वसी व खलीफती फीकुम फस्माऊ लहू व अतीऊ, ये मेरा भाई है, मेरा वसी है, तुम्हारे दरमियान में मेरा खलीफा है, इसकी बात को सुनो और इसकी इताअत करो। देखिए ये पहला मौका है, अभी पैगंबर इस्लाम ने दीन इस्लाम के लिए एक ऐलान को बुलंद किया है, लेकिन साथ साथ अल्लाह के रसूल इतना ज़रूरी समझ रहे हैं कि अगर दीन इस्लाम का ऐलान करना है तो साथ साथ ये ऐलान भी करना पड़ेगा कि कौन है कि जो दीन इस्लाम के कामों में मेरा साथ देगा। जनाब अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वादा किया, पैगंबर इस्लाम ने अली को खिलाफत की बशारत दे दी। पहला मौका, अली खलीफा के तौर पर मुअय्यन हो गए एक आम उमूमी ऐलान के बाद। और आगे बढ़िए, वैसे तो हमारे पास दलीलें बहुत हैं लेकिन आज उन दलीलों को बयान करना है कि जिन्हें अहले सुन्नत के उलमा ने खसूसियत के साथ अपनी किताबों में नकल किया है। छठी सदी हिजरी के अहले सुन्नत के आलिम इब्ने असाकिर दिमिश्की, तारीख़ मदीना और दिमिश्क नाम की इन्होंने किताब लिखी। इसमें इन्होंने पैगंबर इस्लाम के असहाब के हालात को जमा किया, मौलाए कायनात के जब हालात लिखने पर आए, मौलाए कायनात के हालात को लिखा, फ़ज़ाइल बयान करने पर आए, कुछ फजीलतों को इन्होंने, जो मुनफरिद फजीलतें थी, इसको इन्होंने अपनी किताब में जगा दी। और किस अंदाज़ में,
कहने लगे कि अल्लाह के रसूल जनाब अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम के हवाले से बयान फरमाया करते थे कि या अली अंता मिन्नी बे मंजिलते शैसिन मिन आदमा। ए अली, आपको मुझसे वही नस्बत है, वही मंजिलत हासिल है कि जो जनाब शैस अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम से थी। क्या नस्बत थी, क्या मंजिलत थी? हज़रत शैस अलैहिस्सलाम हज़रत आदम के माँ बाप खलीफा थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में उनके वसी थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तालीमात पर कमा हक़्क़हु मुकम्मल अंदाज में अमल करते थे। बिल्कुल वही तमाम खसूसियात मौलाए कायनात को रसूल अकरम से हासिल है। अली पैगंबर इस्लाम की ज़िंदगी में उनके वसी भी हैं, पैगंबर की वफ़ात के बाद उनके खलीफा बिलाफसल भी है, जिस तरीके से शैस खलीफा बिलाफसल थे। और इसी अंदाज में, मुकम्मल अंदाज में पैगंबर इस्लाम की इताअत करने वाले, पैरवी करने वाले वो जनाब अली मुर्तज़ा हैं। ये एक और दलील। उसके बाद इमाम इब्न असाकिर आगे जाकर कहते हैं कि एक और मकाम पर अल्लाह के रसूल ने जनाब अली मुर्तज़ा का तारुफ इस अंदाज में कराया कि या अली अंता मिन्नी बे मंजिलत साम मिन नूह। ए अली, आपको मुझसे वही नस्बत और वही मंजिलत हासिल है कि जो जनाब साम को उनके वालिद मोहतरम हज़रत नूह के साथ हासिल थी। तारीख़ ने इस बात को बयान किया कि अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को चार बेटे दिए थे, एक तूफ़ान की नज़र हो गया, तीन बाकी बचे, साम, हाम, याफिस। लेकिन जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का आखिरी वक्त आया तो उन्होंने हुक्म खुदा से जनाब साम को लोगों के ऊपर खलीफा मुअय्यन किया कि देखो, अगर चाहते हो कि नूह को खुश रखो तो नूह की ज़िंदगी के बाद साम की पैरवी करना। बिल्कुल इसी तरीके से मौलाए कायनात भी इसी अंदाज़ में अल्लाह के रसूल के माँ बाप मुसलमानों के ऊपर खलीफा मुअय्यन हुए। और पैगंबर ने बारहा अपनी ज़िंदगी में इस बात को इरशाद फरमाया कि अगर चाहते हो कि जन्नत में मोहम्मद मुस्तफ़ा के साथ रहो, अगर चाहते हो कि मोहम्मद मुस्तफ़ा की शफात हासिल हो, तो मोहम्मद के बाद अली की पैरवी करना। ये एक और दलील। और आगे बढ़िए, इमाम इब्न असाकिर आगे जाकर लिखते हैं कि एक मकाम पर अल्लाह के रसूल ने मौलाए कायनात का अली मुर्तज़ा का तारुफ इस अंदाज में करवाया कि या अली अंता मिन्नी बे मंजिलत इसहाका मिन इब्राहीम। ए अली, आपको मुझसे वही मंजिलत हासिल है, वही रुतबा हासिल है जो हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम को जनाब इब्राहीम के साथ हासिल था। यानी क्या मतलब? जनाब इब्राहीम के बाद जिस अंदाज में उनके नबूवत के कामों को हज़रत इसहाक ने संभाला, इसी अंदाज में जनाब मौलाए कायनात ने भी पैगंबर इस्लाम के कामों को संभाला। वो अलग बात है कि हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से नबी थे, लेकिन पैगंबर इस्लाम ने बारहा इस बात का ऐलान कर दिया था कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, मैं खातमुन नबीयीन हूँ। हाँ, मेरे बाद औसिया का सिलसिला होगा, आइम्मा का सिलसिला होगा, मेरे बाद इमाम अली होंगे, अली को मुझसे वही नस्बत है जैसी नस्बत इसहाक को इब्राहीम के साथ थी। ये है। और आगे बढ़िए, एक मकाम पर लिखते इमाम इब्न असाकिर के पैगंबर इस्लाम ने बयान फरमाया कि अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं, पैगंबर इस्लाम बयान फरमाते हैं कि या अली अंता मिन्नी बे मंजिलत हारून मिन मूसा। ए अली, आपको मुझसे वही मंजिलत हासिल है जो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ थी। मशहूर मारूफ हदीस है तवातुर का, यानी ये ख़ास एक ऐसी हदीस है कि जो तवातुर के दर्जे पर पहुँची हुई है। तवातुर का मतलब क्या है? तवातुर का मतलब यह है कि इस हदीस में इतने सारे रावी इस हदीस को बयान करने वाले हैं कि जिनकी तादाद एक शुमार तक पहुंची हुई है, एक हद तक पहुंची हुई है, और वो इतनी हद है कि जो तवातुर में दाखिल हो जाती है, तवातुर के दायरे में आ जाती है। तो या अली अंता मिन्नी बे मंजिलत हारूना मिन मूसा, जैसी मंजिलत जैसा रुतबा जनाब हारून को हज़रत मूसा के साथ हासिल था, बिल्कुल वही रुतबा आपको मेरे साथ हासिल है। अच्छा, अब यहाँ पर अहले सुन्नत के बाज़ उलमा कहते हैं कि भाई इससे आप जो अली मुर्तज़ा की खिलाफत को साबित करते हैं,
खिलाफत साबित नहीं होती। अच्छा, बात जो इससे पहले की अहादीस हमने बयान की, उन अहादीस के बारे में उनके पास जवाब नहीं है। इस हदीस के बारे में कहते हैं कि इससे खिलाफत साबित नहीं होती। क्यों? क्योंकि हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का इंतकाल हज़रत मूसा की ज़िंदगी में हो गया था, तो हज़रत मूसा के बाद वो खलीफा तो बने नहीं। हम कहते चले कोई बात नहीं, हम उनको जवाब देते कोई बात नहीं, हम एक और हदीस को लाते हैं। और वो हदीस ऐसी है कि जिसे मोहम्मद ताहिर कुम्मी शिराज़ी ने किताबुल अरबईन में नकल किया है, और वो हदीस ये है कि जिसमें पैगंबर इस्लाम इरशाद फरमाते हैं कि या अली अंत मिन्नी बेमंजिलत यूशा मिम मूसा, ए अली आपको मुझसे वही निस्बत हासिल है जो हज़रत यूशा बिन नून को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हासिल थी। अब जवाब दीजिए हमारी इस हदीस का, अब जवाब दीजिए हमारी इस बात का। हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा के बाद खलीफा थे, खलीफाए बिला फसल थे, उनके चचाजाद भाई थे हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम। हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम की खिलाफत का ऐलान हज़रत मूसा ने 18 ज़िलहिज्जा को किया था, भरे मजमे में किया था। हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम के बारे में ख़ास वसीयतें की थी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कि देखो अगर चाहते हो कि सिरात मुस्तकीम पर साबित कदम रहो तो मेरे बाद यूशा की पैरवी करना। और ये तमाम फजीलतें मौलाए कायनात के ऊपर भी आती हैं। 18 ज़िलहिज्जा को ऐलान किया, भरे मजमे में ऐलान किया, चचाजाद भाई थे, पैगंबर इस्लाम ने बयान फरमाया था कि सिरात मुस्तकीम पर अगर अपने आप को रखना चाहते हो तो मेरे बाद अली की पैरवी करना। अब क्या जवाब देंगे अहले सुन्नत के उलमा, हमने जो पैगंबर इस्लाम की इस हदीस को बयान किया। और आगे बढ़िए, इमाम इब्न असाकिर बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल ने एक मकाम पर अली का तारुफ इस अंदाज में करवाया कि या अली अंत मिन्नी बेमंजिलत शमऊना मिन ईसा, ए अली आपको मुझसे वही मंजिलत वही मकाम हासिल है जो जनाब शमऊन इब्न फरखिया को हज़रत ईसा के साथ हासिल था। क्या मकाम था? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब आसमान पर जाने वाले थे तो उससे पहले उन्होंने जनाब शमऊन इब्न फरखिया को अल्लाह के हुक्म से अपनी कौम के ऊपर खलीफा मुंतखब किया था। बिल्कुल इसी तरीके से जब पैगंबर इस्लाम इस दुनिया से रुखसत होने वाले थे तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म से जनाब अली मुर्तज़ा को मुसलमानों के ऊपर खलीफा मुंतखब किया था। और उसके बाद हदीस गदीर, मशहूर मारूफ हदीस कि जिसमें पैगंबर इस्लाम ने मौलाए कायनात की खिलाफत का, इमामत का, विलायत का ऐलान किया, उनकी हाकमियत का ऐलान किया। तो ये वो दलीलें हैं कि जिनके ज़रिए से शिया इमामिया उलमा जनाब अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम की खिलाफत को साबित करते हैं। और ये भी पैगंबर इस्लाम की ज़िंदगी का बड़ा एक बेहतरीन मरहला है कि पैगंबर इस्लाम ने जनाब अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम की खिलाफत के एतबार से इतनी अहादीस बयान फरमा दी, इतनी अहादीस बयान फरमा दी कि अगर हम उनको शुमार करना चाहें ना, तो एक बात आपके सामने मैं बयान करूं कि अगर सिर्फ़ हम अहले सुन्नत की किताबों को लेकर आ जाएं, और अहले सुन्नत की वो किताबें कि जिनमें जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की खिलाफत के एतबार से अहादीस को बयान किया गया है, बुखारी है, मुस्लिम है, तिर्मिज़ी है, सुनन इब्ने माजा है, सुनन अबू दाऊद है, नसाई है, मुस्तदरकुल हाकिम है, मोजमुल कबीर है इमाम तबरानी की, मोजमुल सगीर है, सुनन कुबरा है इमाम बेहकी की, इज़ालतुल खफ़ा है शावलीउल्ला मुहद्दिस दहलवी की, अगर हम इन किताबों को लेकर आ जाए, इनमें से सिर्फ़ उन अहादीस को निकाले कि जो मौलाए कायनात की खिलाफत के ऊपर दलालत करती है, खिलाफत के ऊपर वाज़े और रोशन सबूत हैं, तो वो अहादीस आज भी हम सबूत के साथ कह सकते हैं कि 1000 से ज़्यादा अहादीस पाई जाती हैं जो मौलाए कायनात की खिलाफत पर दलील हैं। और अल्लाह के रसूल ने रास्ता हर तरफ से बंद कर दिया, यानी जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की खिलाफत को मानोगे जन्नत में जगह मिलेगी तौहीद रिसालत और अकीदा क़यामत के बाद, लेकिन अगर मौलाए कायनात की खिलाफत को नहीं माना तो उसके बावजूद यानी उसके साथ कोई चारा नहीं है, कोई इलाज नहीं है। यह अल्लाह के रसूल ने बारहा अपनी ज़िंदगी में ऐलान फरमा दिया।
और ये तमाम दलीलें वाज़े और रोशन सबूत है कि मौलाए कायनात ही खलीफाए बिला फसल हैं। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन वालिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन।